हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके ही अपने यूट्यूब चैनल टेक हेल्थ में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं नैनो कोल्ड सिरप के बारे में, यानी कि नैनो कोल्ड सिरप के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं। इस सिरप को किन किन प्रॉब्लम होने पे आप यूज कर सकते हैं और इस सिरप को कैसे लेना है और लेने से क्या कुछ साइड इफेक्ट भी देखने को मिलता है। तो वीडियो को आप एंड तक जरूर से देखिएगा। तो चलिए टाइम को बिना डिले करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे जो नैनो कोल्ड सिरप है उसकी एमआरपी और कंपनी। तो इसकी कंपनी की बात करेंगे तो यह एल्केम कंपनी के द्वारा पैकेजिंग की गई है। वहीं इसकी जो कॉस्ट दिया गया है वो 60 ml की बोतल है और 60 रुपए के आसपास में आपको मिल जाती है। और देखिए, इसमें नैनो कोल्ड जो सिरप है उसमें कंपनी की तरफ से इंडिकेट किया गया फॉर पीडियाट्रिक यूज ओनली दिया गया है, जो कि बच्चों के लिए यह सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। देखिए, नैनो कोल्ड सिरप में क्या कंपोजिशन डाला गया है। तो इसमें पैरासीटामोल, क्लोरोफेनार्मिन, मिलेट एंड फेनिलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड डाला गया है, जो कि आपको मैं बारी बारी से बताऊंगा कि क्लोरोफेनार्मिन का इस्तेमाल किन किन प्रॉब्लम पे कर सकते हैं, साथ ही पैरासीटामोल का इस्तेमाल। तो जैसे कि पैरासीटामोल और फेनार्मिन का इस्तेमाल आप जैसे कि बंद नाक, बुखार, सर दर्द या किसी प्रकार के जो पेन होते हैं बच्चों को, चाहे वह बुखार की वजह से हो या हैरेसमेंट की वजह से या किसी प्रकार से आपकी बच्चे को दर्द होती है, उसमें आप पैरासीटामोल एंड फेनार्मिन का इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद देखेंगे कि फेनिलेफ्रिन का इस्तेमाल किन किन प्रॉब्लम पर कर सकते हैं। तो जैसे कि यह एलर्जी के लक्षणों को इलाज के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। एंटी हिस्टामिनिक दवा है जो एलर्जी के प्रॉब्लम में कर सकते हैं, जैसे कि बच्चों को बार बार छींके आना सर्दी की वजह से या वायरल फीवर या नॉर्मल फीवर में भी आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। वहीं साथ में जैसे कि कभी कभी क्या होता है, बच्चों को नाक से ज्यादातर पानी आने लगते हैं सर्दी की वजह से, यानी कि ज्यादा सर्दी की वजह से। तो उस कंडीशन में आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं आपकी जो बच्चों की प्रॉब्लम है। तो अब देखते हैं कि नैनो कोल्ड जो सिरप है उसकी पैकेजिंग कंपनी की तरफ से किस प्रकार से की गई है, जो कि काफी इफेक्टिव, काफी अच्छी पैटर्न है। तो देखिए, कुछ इस प्रकार से इसकी पैकेजिंग की गई है जो कि काफी इफेक्टिव और काफी अच्छी है। ये रेड कलर की जो सिरप है जो कि बच्चे आसानी से इसको पी लेते हैं। और मैं प्रिकॉशन में यही बताऊंगा आपको कि अगर आपके बच्चे ये सारी कंपोजिशन से एलर्जिक है तो आप अपने डॉक्टर को जरूर से बताएं। अगर आपके बच्चे पहले से कोई मेडिसिन या हर्बल ले रहे हैं तो भी आप डॉक्टर को बताएं, करेंट लिस्ट जरूर दें। साथ ही नैनो कोल्ड सिरप की डोज की बात करेंगे तो इसका डोज आपके डॉक्टर्स तय करेंगे आपके बच्चे के वेट और बॉडी और उसकी उम्र के अनुसार। ऐसे आप अगर आपके बच्चे 2 से 3 साल के तो आप 5 ml 2 टाइम दे सकते हैं, अदरवाइज आप डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद दे सकते हैं। तो देखेंगे इसमें क्या कंपोजिशन कंटेंट कितना mg में अवेलेबल किया गया है। तो पैरासीटामोल 125 mg में डाला गया है और क्लोरोफेनार्मिन मिलेट जो है 1 mg में, यानी कि 1 मिलीग्राम में डाला गया है। वहीं साथ ही फेनिलेफ्रिन का इस्तेमाल इसमें किया गया है 2.5 mg में, जो कि काफी इफेक्टिव और काफी अच्छी है। कंपनी की तरफ से इसमें मेंशन किया गया है वेल, यानी कि सेफ वेल बिफोर यूज, यानी कि इसको पिलाने से पहले इसको अच्छी तरह से हिला लेंगे, उसके बाद ही आप अपने बच्चों को दे सकते हैं। तो किसी मेडिकल स्टोर या केमिस्ट शॉप से आप आसानी से इसको परचेज कर सकते हैं, चाहे तो ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अगर आपको इसके बारे में कोई भी क्वेरी पूछना हो या क्वेश्चंस पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स में लिख सकते हैं, मैं हर कमेंट्स का रिप्लाई देता हूं। हाँ, एक बात का आप ध्यान देंगे, जैसे कि यह एक प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है, इसके इस्तेमाल करने से पहले आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना बहुत ही जरूरी हो सकती है, क्योंकि कोई भी मेडिसिन मैं सजेस्ट नहीं करता हूं, केवल और केवल आपके लिए जानकारी पर्पज के लिए वीडियो अपलोड करता हूं। अगर आपको इसका इस्तेमाल करना हो तो डॉक्टर से संपर्क करके आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट और फ्रेश वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।